A very warm good morning, my dear children. This is Dr. Mali, and on behalf of Vedanta Biotonic, I welcome you all to today's super awesome session. How are you doing? Good morning, good morning, good morning. Very, very informative, extremely important. Knowledge se bharpoor, MCQs ke liye bahut zyada important. Sexual reproduction in flowering plants, where I'm going to be doing the entire process of double fertilization in one shot. So, good morning. Let's get going. Good morning, bachcho. Good morning. Chaliye, let's get going. Sexual reproduction flowering plants, one shot. Ye part 2 hai. जो हम ड्रॉपर टू टॉपर सीरीज कर रहे हैं. चलिए सो आगे बढ़ते हैं. बिफोर आई मूव अहेड, दिस वेरी इंपॉर्टेंट टू टेल यू दैट आई रियली वॉन्ट यू टू बी देयर ऑन कौन बनेगा करोड़पति. दैट्स व्हाट आई वांट ऑल माय बायोटोनियंस टू एटलीस्ट हैव अ फेयर चांस to go on to the Kaun Banega Crorepati show and give setback ka jawab, come back se. Yes, so KBC mein, if you want to be on the hot seat with Ms. Shramita Bachchan, make sure that you download the app, and app download karke you play a week quiz and get a chance to get shortlisted for Kaun Banega Crorepati. Make sure aap like kar rahe, subscribe kar rahe aur bell icon ko press kar rahe hain. I know you want to be doing that because you don't want to be missing out on any opportunity to learn from your favorite channel, that is We Biotonic. So I hope aap sabke sabne, each one of you has made a point to like, to subscribe and to share our super awesome class. Vedanta Biotonic ka ek bahut hi amazing telegram group hai with over 70,000 members. Naam hai Vedantu_Biotonic. Kya naam hai? Vedantu_Biotonic. So yahan par you have regular discussions, assignments, polls, quizzes, video messages, so much more. So make sure aapne ye join kar liya. Class ke baad ek bahut detail ka mentee hone wala hai with all the previous year questions, right? Haath bana dijiye. Correcto. So right after the class, we will have a detailed mentee. So make sure that each one of you becomes a part of our channel. And every day you not only learn, but you also get to perform in the mentee. Chali. So double fertilization ko padhte hain. It's one of the most important parts of botany of class 12. Very, very, very important. So let's do this in a lot of detail. है ना, बहुत ज्यादा डिटेल में इसको स्टार्ट करते हैं. क्या कहते हो? परफेक्ट हाथ बना दिए, एक्सलेंट. चलिए, सो व्हाट इज डबल फर्टिलाइजेशन? डबल फर्टिलाइजेशन इसीलिए होता है क्योंकि जब ये पोलन ग्रेन लैंड करता है स्टिग्मा पे, तो इस पोलन ग्रेन में द मोमेंट दिस इज द स्टिग्मा, मान लीजिए ये स्टिग्मा है, ये स्टाइल होगा और नीचे ओवरी. तो जब ये पोलन ग्रेन इस पर लैंड करता है, अच्छा आप मुझे बताओ, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एमसीक्यू में आता है, इन विच स्टेज डज पॉलिनेशन टेक प्लेस? क्या मतलब हुआ इस क्वेश्चन का, कौन बताएगा? मानसी बताएगी, आस्था, अनीता, खुशी, पूनम, एट व्हाट स्टेज डज पॉलिनेशन टेक प्लेस? तो आपने कभी ये सुना है टू सेल स्टेज? इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन. हैव यू हर्ड द वर्ड टू सेल? एग्जैक्टली. बायोटोनियंस, दैट मींस कि यहां पर जो पोलन है उसमें दो मेल गैमिट है. There is male gamete number 1 and male gamete number 2. Let us assume. तो क्योंकि दो male gametes हैं, इसीलिए pollination को हम two cell stage कहते हैं. ये दो male gamete क्या करते हैं? What is the function of both these male gametes? Please इस चीज को बहुत ध्यान से समझिए. एक male gamete को कहते हैं vegetative nucleus. यही तो कहते हैं, आपको पता है. एक male gamete को कहते हैं, आज की क्लास में बहुत बहुत we have to read a lot. Right, we have to understand a lot, we have to refresh our memory a lot of times, and aaj ki class ke baad is topic mein kabhi koi confusion nahi rahega. So let's get started. Ek ko kehte hain vegetative nucleus aur ek ko kehte hain generative nucleus. Ab aapko ye bhi pata hoga, one is vegetative nucleus, one is generative nucleus. Ab mujhe 110% guarantee hai ki aapko pata hoga, generative ka matlab hota hai next generation. Generative ka matlab kya hota hai? Next generation. राइट right. तो अगली जेनरेशन जो बनाएगा, जो फ्यूज विद फीमेल करेगा और अगली जेनरेशन बनाएगा, वो जेनरेटिव है. क्योंकि जेनरेशन आ गई ना, जेनरेशन बदली होगी. इट्स अ वेरी इजी वे टू रिमेंबर, जेनरेटिव से नेक्स्ट जेनरेशन बनेगी. सो नेक्स्ट जेनरेशन तो तब बनेगी जब मेल और फीमेल फ्यूज होंगे. और वेजिटेटिव मतलब एसेक्सुअल.
देखो याद नहीं करना, रट्टा तो मारना ही है, वी डोंट हैव टू बाय हार्ट इट एट ऑल, वी विल ट्राई एंड अंडरस्टैंड इट सो दैट वी नेवर हैव टू बाय हार्ट इट. सो वेजिटेटिव का मतलब हुआ एसेक्सुअल, और एसेक्सुअल का मतलब हुआ दैट मींस देयर इज इट्स नॉट रिलेटेड टू एनी ऑफ द नेक्स्ट जनरेशन, इसका कोई सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में काम ही नहीं है. तो एसेक्सुअल या वेजिटेटिव क्या करवाएगा आपके लिए, इट विल फॉर्म द पोलन ट्यूब, इट विल फॉर्म योर पोलन ट्यूब. पर अब जो है बात यहां तक बढ़ गई, राइट, अब जो है बात यहां तक बढ़ गई कि ये जो जेनरेटिव न्यूक्लियस है ना, यस कर दो, यस मैम कर दो, ये जो जेनरेटिव न्यूक्लियस है, राइट, तो बात यहां तक बढ़ गई कि ये जो जेनरेटिव न्यूक्लियस है ये भी आगे चल के दिस जेनरेटिव न्यूक्लियस ऑल्सो डिवाइड इंटू टू. कैन यू सी दैट, ये जेनरेटिव न्यूक्लियस भी आगे चल के दो हिस्सों में टूट चुका है. कैन यू ऑल सी दैट, ऑसम. और ये जब दो हिस्सों में टूटता है तो ये जो पोलर ट्यूब आ रही है, इस पोलर ट्यूब में दो गैमीट्स होंगे, आई लेट मी मेक दैट विद अ ब्लैक कलर पेन. तो इसके भी आगे चल के दो गैमीट्स. यस और नो? यस मैम एवरीवन, यस मैम बिल्कुल मैम, आप बिल्कुल. तो पहला यहां पे फ्यूज करेगा और दूसरा यहां पे. लेट मी डू दैट इन अ लॉट ऑफ डिटेल, वी विल बाय हार्ट एवरी सिंगल थिंग, एक एक चीज आज क्लास में हम अंडरस्टैंड कर लेंगे. तो ये जो मेल गैमीट्स आ रहे हैं, जेनरेटिव के मेल गैमीट्स आ रहे हैं, ये भी दो हिस्सों में टूट चुके हैं. तो अब हम देखते हैं वॉट इज डबल फर्टिलाइजेशन. देखो बेटा, डबल का मतलब ये होता है दैट फर्टिलाइजेशन इज हैपनिंग ट्वाइस. लेट्स ब्रेक इट अप सो दैट वी आर एबल टू अंडरस्टैंड इट, राइट. व्हाट आर द इवेंट्स ऑफ डबल फर्टिलाइजेशन? डबल फर्टिलाइजेशन का मतलब ही होता है दैट वी आर डूइंग इट ट्वाइस. डबल का मतलब ट्वाइस फर्टिलाइजेशन. तो फर्स्ट टाइम होता है फर्स्ट मेल गैमीट विद द एग और द फीमेल वन, राइट. यहां पे और इजी कर देते हैं, विद फीमेल गैमीट एंड सेकेंड मेल गैमीट फ्यूजेस विद सेकेंडरी न्यूक्लियाई. दो न्यूक्लियाई है बीच में, ये देखिए दो न्यूक्लियाई है. तो सेकेंड मेल गैमीट फ्यूज करता है सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ. सेकेंडरी न्यूक्लियस दो हैं और ये एक और मेल गैमीट है, तो ये टोटल बन जाएगा 3N, विच इज नथिंग बट द प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस. करेक्ट एवरीवन? सो आई होप दिस इज 110% क्लियर टू ईच एंड एवरी वन ऑफ माई सुपर सेवी ऊपर अमेजिंग चिल्ड्रन. सो पोलन जो है वो लैंड करेगा स्टिग्मा के ऊपर, वो वहां जर्मिनेट करेगा. कौन सी स्टेज में लैंड करता है? टू सेल स्टेज में लैंड करता है. पोलन ट्यूब बनना शुरू होती है. ऑल ऑफ दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चंस और क्लास 12th वालों के लिए तो पूरा रिवाइज हो रहा है. पोलन ट्यूब किससे बनती है? पोलन ट्यूब बनती है किससे? किससे बनती है पोलन ट्यूब? वेजिटेटिव न्यूक्लियस. जेनरेटिव से नहीं बनेगी एंड इट गोज इन साइड द स्टाइल, राइट. दो स्पर्म न्यूक्लियस, दो मेल गैमेट ट्रैवल करते हैं उस ट्यूब से. एक एग के साथ फ्यूज करता है, तो ये भी एन होगा और ये भी एन होगा. फर्स्ट वाला जब वो एग के साथ फ्यूज करेगा तो जायगोट बन जाएगा 2N, और दूसरा फ्यूज करेगा जो टू न्यूक्लियाई सेंटर में होंगे. जो टू न्यूक्लियाई सेंटर में होंगे उनका नाम क्या होगा? सेकेंडरी न्यूक्लियाई. और क्या बन जाएगा? इट विल फॉर्म द ट्रिप्लॉयड एंडोस्पर्म. डन डन डन. It will form the triploid endosperm. Excellent. Yes, चलिए. So let us do so much more on this. अच्छा, कितने बच्चों को याद है? Questions ये आते हैं. इससे क्या बना? उससे क्या बना? बहुत important है. Please एक snapshot अभी के अभी ले लो. 110% take one snapshot. चलिए. So we have calyx, corolla, stigma and rhizium, ovary. बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत. ये तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट और इसमें से आई कैन गिव यू इन गारंटी कि एमसीक्यू में 1 crore% एमसीक्यू आएंगे. ये क्या परसेंटेज हुई राम काले? यस. तो जो कैलिक्स है, कोरोला है, स्टाइल है, एंड्रिशियम, वो विदर ऑफ होता है. जैसे फर्टिलाइजेशन होगी सब कुछ गिर जाएगा, एवरीथिंग एल्स विल फॉल डाउन.
the calyx, the corolla, the style, everything will wither off. Wither off का मतलब होता है it will fall off just after fertilization. जो ovary है वो fruit बनती है. जो ovary की wall है वो pericarp में convert होगी. Ovule बन जाएंगे seed. Integuments पता है आपको, testa tegmen integuments covering आउटर को कहते हैं टेस्टा, इनर को कहते हैं टेगमेन. टेस्टा टेगमेन वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. तो ये किसमें कन्वर्ट होते हैं? सीड कोट्स. इंटेग्यूमेंट्स बनते हैं टेस्टा टेगमेन. आउटर इंटेग्यूमेंट टेस्टा, इनर इंटेग्यूमेंट टेगमेन. जैसे ही फर्टिलाइजेशन होगी, बिकॉज नाउ द प्लांट वॉन्ट्स टू पुट ऑल द एनर्जी इन टू मेकिंग अ फ्रूट. तो जो कैलिक्स कोरोला, फर्टिलाइजेशन हो गई, कैलिक्स कोरोला तो इंसेक्ट को अट्रैक्ट करने के लिए था. कैलिक्स कोरोला तो इंसेक्ट को अट्रैक्ट करने के लिए था. तो ऑल ऑफ दैट विल फॉल ऑफ. प्लीज आई एम मूविंग टू द साइड, क्लिक अ स्नैपशॉट. इंटेग्यूमेंट्स विल बिकम द सीड कोट्स. माइक्रोपाइल विल रिमेन द माइक्रोपाइल. जो बीज जहां से लटक रहा है, फ्यूनिकल विल गेट कन्वर्टेड इन टू द स्टॉक ऑफ द सीड. न्यूसिलस पता है आपको? न्यूसिलस, अगर न्यूसिलस बचा रह जाए, दिस इज एटलीस्ट 8 times एज एन एमसीक्यू क्वेश्चन इट हैज बीन आस्क्ड. परसिस्टेंट न्यूसिलस, द डिप्लॉयड न्यूसिलस, अगर वो बचा रह जाए, इट इज कॉल्ड द पेरिस्पर्म. द एग सेल बिकम्स अ जायगोट और साइनर्जिड सेल्स भी डिसइंटीग्रेट हो जाते हैं. राइट एवरीवन? तो एक बार दोबारा देख लेते हैं. आउटर इनर इंटेग्यूमेंट, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है. Nucellus gets converted into perisperm, बड़ा important question आता है. Ovary, fruit, ovule, seed. Testa tegmen. At least जहां मैंने 4 stars बनाए हैं, you should be by hearting them and calyx corolla तो immediately fall down हो जाता है. Good morning children. चलिए अगले सवाल पे चलते हैं. एक चीज मैं आपको बता दूं कि बहुत important है, आगे अभी बहुत slides हमें detail में करना है, बहुत important है. हम आपके लिए नया क्रैश कोर्स और ड्रॉपर्स बैच लॉन्च कर रहे हैं. स्पेशली 19th को रिजल्ट के बाद वी विल लॉन्च अ ब्रांड न्यू कंप्लीट सिलेबस. मार्च तक आपको कंप्लीट सिलेबस करवाया जाएगा. अप्रैल में आपके सारे एमसीक्यूज डिस्कस किए जाएंगे. फुल सिलेबस करवाया जाएगा. ड्रॉपर बैच, प्लीज गो टू द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड यूज द कोड VDPRO. लाइव क्लासेस, ड्यूअल टीचर मोड, नॉट पैसिव लर्निंग. डाउट्स क्लियर नहीं हो रहे, A to Z डाउट्स. हर एक टेस्ट को एनालाइज किया जाता है, टेस्ट सीरीज को डिस्कस किया जाता है. क्लास के बाद टॉपिक वाइज असाइनमेंट्स, फुल चैप्टर असाइनमेंट्स, फुल सिलेबस असाइनमेंट्स, हैंड रिटन नोट्स, ये सारी चीजें अवेलेबल है. द जिफ्ट्स, द विजुअलाइजेशन, इन क्लास क्विजेस, लीडर बोर्ड्स, टॉप टीचर्स, डोंट मिस दिस अपॉर्चुनिटी. फुल सिलेबस बाय मार्च विद 10,000+ एमसीक्यूज, 4,000 hours of live learning, 20+ teachers, crash course, test series, everything happening, only and only on Vedantu Pro. But अब इन चीजों पे आ जाइए. अब let us get into more details. और ये बहुत important है. Nucellar, nucellus जो है वो क्या बनता है? Perisperm, endosperm आगे चल के क्या क्या बनता है, ये बहुत important चीज है. So can we go ahead? ये इस पे कितने बच्चों ने क्वेश्चन देखे, हार्ट्स बनाई. एंड गाइस, हैव यू ऑल बिकम अ पार्ट ऑफ वी बायोटॉनिक, ईच वन ऑफ यू. सो मेक श्योर दैट ईच वन ऑफ यू डज बिकम और यू डू सब्सक्राइब टू आवर सुपर ऑसम चैनल. चलो, सो लेट्स कम टू एंडोस्पर्म. एंडोस्पर्म क्या होता है? बीच में कौन है? ये सेकेंडरी न्यूक्लियाई. तो ये सेकेंडरी न्यूक्लियाई क्या होता है? 2N+1N कहां से आता है? मेल गैमेट. टोटल कितना बन जाता है? 3N. This 3N is triploid endosperm. काम क्या हुआ बेटा triploid endosperm का? What is the function of the triploid endosperm? Triploid endosperm is a nutrition, right? So it acts as a food store for the developing zygote, for the developing embryo. It contains starch, it contains proteins, it contains nutrients that the young zygote requires. It's a nourishment. Endosperm के 3 types होते हैं. Function same रहेगा, the function will never change, but it does have 3 types. What does it have? It has 3 types. Come on everyone, is that clear? क्या है इसके पास? इसके पास
तीन टाइप्स हैं। तो वो तीन टाइप्स क्या हुए बताइए, क्या हुए वो तीन टाइप्स, वो तीन टाइप्स क्या हुए? यस, कैन यू सी दैट एवरीवन? दोस थ्री टाइप्स आर रिटन देयर, प्लीज से दैट न्यूक्लियर, सेल्यूलर, हिलोबियल। देखो बेटा ये वर्ड से ही क्लियर हो जाएगा, न्यूक्लियर वर्ड का मतलब हुआ कि सिर्फ न्यूक्लियस है, अभी तक बाहर की साइटोप्लाज्म और सेल नहीं बन रहा है। इन द न्यूक्लियर टाइप ऑफ एंडोस्पर्म डेवलपमेंट, जब एंडोस्पर्म न्यूक्लियर टाइप की बनती है तो जो ये आपका 3M टिश्यू है ना, ये ऐसा है, ये पहले सिर्फ न्यूक्लियाई डेवलप करता रहता है, पहले सिर्फ न्यूक्लियाई डेवलप करेगा। रिपीटेड माइटोटिक डिविजन से सिर्फ न्यूक्लियर डिविजन हो रहे हैं विदाउट द फॉर्मेशन ऑफ सेल वॉल। सो आपके पास एंडोस्पर्म रेडी हो गए, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट माई ड्रॉपर टू टॉपर बैच, राइट? सो न्यूक्लियर एंडोस्पर्म इज द फूड फॉर द जायगोट। हाउ विल यू डेवलप सो मच ऑफ फूड? पहले देखो खाना बनाते हो तो दो तरीके होते हैं, पहले चॉपिंग करके रेडी रख लो और उसके बाद देन यू put everything and then you start cooking. The other is साथ के साथ कढ़ाई भी लगा दी and साथ के साथ you are doing chopping. So nuclear में when the endosperm develops according to the nuclear type of development, you have repeated divisions only of the nucleus. It is only the nucleus which develops. It is only the nucleus which is dividing. Without the formation of walls, there is no formation of walls which is happening. Example, Cocos nucifera. Example, cotton. Example, zimase. Did you understand? Ek like heart bana do. Cellular word se hi pata chal raha hai. Nuclear division is immediately followed by cell wall. Yahan dekho, yahan sirf kya ho raha hai? Endosome pehle sirf kya bana rahi hai? ठीक है, बाद में देखते हैं, पहले तो न्यूक्लियस बनाओ, आधा काम कर रही है। यहां पे क्या हो रहा है? इमीडिएटली फॉलोड बाय सेल, सेल वॉल साथ के साथ बनती जा रही है। पिच्यूनियास, दतुरास, यूजुअली सोलानेसी फैमिली मेंबर्स डू सेलुलर। इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट का मतलब क्या होता है? बीच का, बिटवीन सेलुलर एंड न्यूक्लियर, राइट? एंडोस्पर्म डेवलपमेंट जो है वो एक तरफ न्यूक्लियर है और एक तरफ सेलुलर, इट्स लाइक एन इंटरमीडिएट फॉर्म, राइट सन्याम जैन? राइट, हिलोबियल टाइप ऑफ एंडोस्पर्म डेवलपमेंट इज प्रिवेंटेड मोनोकॉट्स। तो जब सिर्फ न्यूक्लियस पहले बनेगा दैट्स न्यूक्लियर, जब सेलुलर साथ के साथ सेल वॉल बनेगी दैट्स सेलुलर, एंड यू डू हैव एन इंटरमीडिएट फॉर्म व्हिच इज रेफर्ड टू एज द हिलोबियल फॉर्म। So simple, cool everyone, चलिए तो अब आते हैं हम structure of dicot embryo, structure of monocot embryo। आपने scutellum के questions किए होंगे, you know how important it is, right? और सारे बच्चों आपको पता है दिन में तीन बार आजकल classes होती हैं। What are the timings for the classes? 5 PM is class 11th, 9 PM is class 12th, and 10 AM is droppers to toppers. So make sure, mere pyare bachcho, each one of you, are you going to be liking? Are you going to be subscribing? And are you all going to, yes, become a part of V Biotronic? So dicot embryo ka structure detail mein dekhte hain. Sabse pehle do words dekhiye, radical or plumule. Jahan se root aayengi, जहां से रूट आएगी वो पार्ट क्या कहलाएगा? रेडिकल। जहां से भी रूट आएगी वो पार्ट क्या कहलाएगा? इट विल बी कॉल्ड दी रेडिकल। जहां से शूट आएगा वो पार्ट क्या कहलाएगा? प्लूम्यूल। क्या कहलाएगा? प्लूम्यूल। सो जहां से रूट आएगी वो पार्ट कहलाएगा रेडिकल, और जहां से शूट आएगा, ट्रू लीव्स आएंगे, फर्स्ट ट्रू लीव्स, वो क्या कहलाएगा? प्लूम्यूल। इज दैट क्लियर मेरे बच्चों? राइट, उसके बाद आप मान लीजिए, मैं आपको कितने सिंपल तरीके से बताती हूं। कॉटिलिडन को आप कॉटाइल मान लीजिए, कॉटिलिडन, हो सकता है कॉटिलिडन सॉइल से बाहर आ जाए, हो सकता है कॉटिलिडन सॉइल से बाहर आ जाए, हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता, बिल्कुल हो सकता है। तो वो कॉटिलिडनरी लीफ कहलाएगा। कॉटिलिडन के ऊपर का पार्ट, देखो अप इज ऑल्सो रेफर टू एज एपिकोटाइल,
ये वर्ड्स इतने सिंपल हैं, अगर आपको एक बार समझ में आ जाए यू विल नेवर हैव अ प्रॉब्लम. सो इफ दिस इज द कॉटिलिडन, द पार्ट विच इज अबव द कॉटिलिडन, सो द पार्ट विच इज अबव द कॉटिलिडन, कैन आई कॉल इट कोटाइल? यस मैम, यस मैम, यस मैम, यस मैम, यस एवरीवन, बिल्कुल मैम, बिल्कुल, आप बिल्कुल ठीक बोल रहे हो. ये और जो कॉटिलिडन के नीचे का पार्ट है, देखो ये कॉटिलिडन है, सो द वन विच इज बिलो, कैन आई कॉल इट हाइपो? बिकॉज हाइपो मीन्स बिलो. थैलेमस के नीचे वाला पार्ट हाइपोथैलेमस, थैलेमस के नीचे वाला पार्ट हाइपोथैलेमस. इट्स सो सिंपल. कॉटिलिडन के ऊपर जो पार्ट है, नाउ यू विल हैव नो प्रॉब्लम. मुझे पता है आपको एपिकोटाइल और हाइपोकोटाइल याद रखने में बड़ी प्रॉब्लम होती थी. सो कॉटिलिडन के ऊपर का पार्ट होगा आपका एपिकोटाइल, कॉटिलिडन के नीचे का पार्ट होगा आपका हाइपोकोटाइल. द पोर्शन ऑफ एम्ब्रियोनल एक्सिस अबव द लेवल ऑफ कॉटिलिडन इज कॉल्ड एज एपिकोटाइल. द पोर्शन ऑफ एम्ब्रियोनल एक्सिस विच इज बिलो एम्ब्रियो और सीडलिंग, बिटवीन रूट, नीचे है रूट, तो रूट और कॉटिलिडन के बीच वाला, बिलो द कॉटिलिडन, रूट और कॉटिलिडन. ये देखो ये हाइपोकोटाइल है, ये ऊपर कॉटिलिडन है देखो, और नीचे क्या है रेडिकल. So root of cotyledon ke beech wala part, this is very important, it can come in your MCQs, is called the hypocotyl. Cotyledon ke upar wala part epicotyl, niche wala part hypocotyl. Agar main monocot embryo pe aaun, monocot embryo pe, how many of you have seen this word come in MCQs, bata do. Kam se kam, if you have given the exam last year, agar aap is saal achche se exam ki tayari kar rahe ho, mujhe 110% pata hai ki ye word aapne dekha hi dekha hoga, scutellum. Inka jo cotyledon hota hai monocots mein, it is a monocot, ek single cotyledon hota hai. Monocot hai na? एक सिंगल कॉटिलिडन. तो सिंगल कॉटिलिडन का नाम क्या होता है? स्क्यूटेलम. तो स्क्यूटेलम के नाम पे सारे बच्चे जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, गाइस बिकम अ पार्ट ऑफ दिस चैनल. वी प्रॉमिस यू द फैकल्टी विल नेवर चेंज. कभी ऐसा नहीं होगा कि फैकल्टी चेंज होगी, कोई आएगा कोई जाएगा. दिस इज गोइंग टू बी वी बायोटॉनिक, दिस इज गोइंग टू बी योर चैनल, आई एम गोइंग टू बी हियर टिल इटर्निटी, एंड टुगेदर वी विल वर्क वेरी very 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 hard for NEET 2021. yes mere bachcho, right? so abhi bhi subscribe nahi kiya, this is the time to hit the subscribe button, become a part of the biotonic. chaliye aaiye. so ye jo scutellum word hai, scutellum ko monocot ka cotyledon kehte hain. dekho beta, root tip ko cover karne ki zarurat hoti hai taki wo protect ho sake. shoot tip ko bhi cover karna hota hai aur root tip ko bhi cover karna. रूट किससे निकलता है? मैं देखो कितने इजी तरीके से आपको एक ट्रिक देती हूं याद रखने का. रूट जो है ना वो निकलता है रेडिकल से. तो क्या आपको आर और आर वर्ड याद रहे हैं? कैन यू रिमेंबर? इट्स सो इजी. आर और आर वर्ड, रूट एंड रेडिकल, कैन यू रिमेंबर दैट? अब रूट को प्रोटेक्ट करना भी जरूरी है कि रूट की टिप कहीं हार्म ना हो जाए. सो रूट की टिप को हम कवर कर देते, उसको प्रोटेक्ट करते, कवर कर देते, उसको प्रोटेक्ट करते हैं. दैट इज रेफर टू एज कोलियोराइजा. राइजोम इज ऑल्सो रूट. तो ये कितना इजी, आपको याद करने की जरूरत ही नहीं है. रूट रेडिकल राइजा, रूट रेडिकल राइजा, आर वर्ड याद रखिए. बिल्कुल मानसी, राजगुरु, खुशी, सैनी, विनीता, राइट. और ये जो शूट है, शूट इसमें कोलियोक्टाइल होता है. शूट ये रूट है तो राइजा शूट को भी कवर, टिप को प्रोटेक्ट करना है. तो यहां पर होगा कोलियोप्टाइल. क्या होगा? कोलियोप्टाइल. एक चीज आपको बहुत इंपॉर्टेंट मैं और बता देती हूं. आपने एवीना सटाइवा का एक्सपेरिमेंट पढ़ा होगा, इंडोल एसिटिक एसिड वाला एक्सपेरिमेंट पढ़ा होगा, मैं आपको प्लांट ग्रोथ एंड हॉर्मोन्स में पढ़ाऊंगी. तो वहां पर कोलियोप्टाइल होता है, ये प्रोटेक्ट करता है शूट को, ये प्रोटेक्ट करता है रूट को. ये किसके पास है? स्क्यूटेलम, कोलियोप्टाइल, कोलियोराइजा. स्क्यूटेलम, कोलियोप्टाइल, कोलियोराइजा रूट और शूट के पास है. किसमें? मोनोकॉट में, राइट. जो बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, एक ही कॉटिलिडन है, वन, दो कॉटिलिडन नहीं है. अगर दो कॉटिलिडन होते तो हम उसको क्या कहते? अगर दो कॉटिलिडन होते तो हम उसको क्या कह देते, बता दो. अगर दो कॉटिलिडन होते तो हम उसको क्या कहते, बताओ बेटा जी? डाइकॉट कहते ना.
क्या नाम देते, डाइकॉटिलेडन, पर यहां पर तो एक, तो जो बाकी बचा हुआ सेकंड कॉटिलेडन है ना, उसका बहुत छोटा सा पार्ट होता है रूडिमेंट, उसको कहते हैं एपिब्लास्ट, एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो एक वर्ड आता है एपिब्लास्ट, कोलियोप्टाइल, एविना सेटाइवा, एविना कर्वेचर टेस्ट में तो कोलियोप्टाइल वर्ड बहुत आएगा, कोलियोराइजा, स्क्यूटुलम। कॉटिलेडन के ऊपर का पार्ट एपिकोटाइल, कॉटिलेडन के नीचे का पार्ट हाइपोकोटाइल हमने देख लिया है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो हम डिटेल में डिस्कस कर रहे हैं। जितने भी बच्चे थोड़े से लेट आए हैं, प्लीज मेक श्योर दैट ईच वन ऑफ यू सीज द लेक्चर इन डिटेल। अब आ जाइए आप मोनोकॉट और डाइकॉट सीड के पार्ट्स पर, राइट। तो यहां पर भी कुछ चीजें हैं जो हमें सीड में बहुत इंपॉर्टेंट है। सीड कोट्स कितने होते हैं? सीड कोट्स हमेशा दो होते हैं। आर यू सीइंग माय डियर ड्रॉपर्स टू टॉपर्स, बच्चों आपने इस साल टॉप करके दिखाना है। आर यू सीइंग एवरीथिंग इज इन द फाइन फॉर्म ऑफ पिक्चर्स, पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है या टैब्यूलर फॉर्म्स है? कुछ भी ऐसे बड़े बड़े पैराग्राफ्स में मेंशन नहीं है। व्हाट विल हैपन इफ देयर आर पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन एंड टैब्यूलर फॉर्म्स? यू विल ऑटोमेटिकली बी एबल टू रिमेंबर थिंग्स, आपको याद रखने में बहुत आसानी होगी। सो इनर सीड कोट कहलाता है टेगमेन, आउटर सीड कोट कहलाता है टेस्टा। यू हैव टेस्टा एंड टेगमेन। न्यूसिलस जो बच जाता है, परसिस्ट करता है, परसिस्ट करता है, जो बच जाता है, अदरवाइज न्यूसिलस सीड में कंज्यूम हो जाएगा, उसका नाम होगा पेरिस्पर्म। जहां पर स्टॉक अटैच होता है, जो कॉनकेविटी होती है राजमा में, सोयाबीन में, जहां स्टॉक अटैच होता है, इस कॉनकेविटी को कहते हैं हाइलम। इट इज अ स्कार ऑन द सीड कोट, मार्क्स द पॉइंट ऑफ अटैचमेंट टू द स्टॉक, राइट। सो आर दीज फोर वर्ड्स क्लियर टू एवरीबडी? वेरी इंपॉर्टेंट, ट्रस्ट मी व्हेन आई से दिस, वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स है। माइक्रोफाइल सीड में क्या काम करता है? माइक्रोफाइल इज अ पॉइंट ऑफ अटैचमेंट ऑफ द एंट्री ऑफ वॉटर, द वॉटर नीड्स टू गो इनसाइड, राइट, द वॉटर नीड्स टू गो इनसाइड। सो वॉट इज द पॉइंट ऑफ अटैचमेंट ऑफ वॉटर? द वॉटर, ताकि जर्मिनेशन हो सके। सो वॉट इज द पॉइंट ऑफ अटैचमेंट ऑफ वॉटर? इट इज एंट्री ऑफ वॉटर, इट्स कॉल्ड द माइक्रोफाइल, राइट एवरी वन। कॉटिलेडन खाना स्टोर करेगा, रेडिकल रूट बनाएगी, एपिकोटाइल विल बी अपर। क्यों अपर स्टेम? क्योंकि कॉटिलेडन के ऊपर है। और क्यों लोअर स्टेम? क्योंकि कॉटिलेडन के नीचे है। एक्सलेंट, एक्सलेंट। रेडिकल से रूट बनेंगे, प्लूमियोल से शूट बनेगा, देख लीजिए फर्स्ट लीव्स। अब तो इस, अच्छा कितने बच्चों ने इस पे क्वेश्चंस किया और हमेशा कंफ्यूज होते हैं, कितने बच्चों ने इस पे क्वेश्चंस किए और हमेशा कंफ्यूज हो जाते हैं? बहुत बार क्वेश्चंस किए मैम, पर मैं हर बार इन क्वेश्चंस में ना कंफ्यूज ही हो जाती हूं। कितने बच्चे ऐसे बता दो मेरे प्यारे बच्चे? एंडोस्पर्मिक नॉन याद नहीं रहता मैम, या तो डेफिनेशन में कंफ्यूज हो जाते हैं मैम, या पता क्या होता है, कुछ ना कुछ गड़बड़ तो हो जाती है मेरे साथ। नॉन एंडोस्पर्मिक, एंडोस्पर्मिक, सबसे पहले आते हैं एंडोस्पर्मिक सीड्स पे, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आपको कोई भी इसके लिए टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है, राइट आपको बिल्कुल भी इसकी टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है, बिकॉज वी आर देयर फॉर, करेक्ट मेरे प्यारे बच्चों? चलो आ जाओ। तो इसका एंड मैंने, और इसके अलावा कोई भी एक भी एग्जाम्पल नहीं आएगा एग्जाम में, इसके अलावा एक भी एग्जाम्पल नहीं आएगा, टेंशन तो लो ही मत, राइट। आइए एंडोस्पर्मिक सीड्स। तो एंडोस्पर्मिक जो सीड्स होते हैं, इनको हम एल्ब्यूमिनस कहते हैं, पहले तो ये याद रखो, अभी कभी नोट्स में डाल लो, बड़ा इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यू में कट कॉपी पेस्ट होकर आएगा, फिर मत कहना पढ़ाया, यू नो पढ़कर भी गलती की है। इनके पास एंडोस्पर्म बचा रहता है, फूड के फॉर्म में स्टोर करके रखते हैं, पूरे एंडोस्पर्म को यूज नहीं करते। अच्छा कितने बच्चे ऐसे हैं, मम्मी पापा बाजार लेकर गए, टॉफी दिलाई, वो थोड़ी सी चॉकलेट खाएंगे, बाकी सेव करके रख लेंगे, होता है ना, सॉफ्ट ड्रिंक पीएंगे, थोड़ी सी पीएंगे, बाकी सेव करके रख लेंगे, डू वी डू दैट? यस एवरीवन। Epiblast is a remnant of the dicot in the monocot. थोड़ा सा रखेंगे, बाकी सेव करके रख लेंगे। यो बिल्कुल मैम, आप तो सब जानते हो, आपको कैसे पता चला, है ना? तो ये थोड़ा सा हमेशा सेव करके रख लेंगे। वीट ऐसा करता है, मेज करता है, बार्ले करता है, कैस्टर, रिसिनस बहुत इंपॉर्टेंट है, कोकोस, ल्यूसीफर और सनफ्लावर। एक्स एल्ब्यूमिनस सीड्स नहीं सेव करते कुछ, इमीडिएटली खा पी के मस्त बैठ जाएंगे।
नो रेसिडुअल एंडोस्कोप, सेव ही नहीं करेंगे, जो कॉटिलिडन में वो है बस। इनके पास क्या है, ये बड़े स्मार्ट, इनके पास है कॉटिलिडन प्लस एंडोस्पर्म, सेव करके रखेंगे। मम्मी ने दो चॉकलेट दी, एक तो वैसे के वैसे रखे, दूसरी भी खाई नहीं। मम्मी ने दो चॉकलेट दी, एक अभी खा लेना एक शाम को, अभी वाली में थोड़ी सी खाई, दोनों थोड़ी थोड़ी सेव करके रख ली। कॉटिलिडन एंड एंडोस्पर्म दे आर गोइंग टू सेव। जिनके पास बिल्कुल भी एंडोस्पर्म नहीं बचेगा, बिल्कुल भी नहीं बचेगा, सब खा गए, पी ग्राउंडनट बीन्स, पी एंड बीन्स बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत ज्यादा आता है, डन, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में बहुत ज्यादा आता है। नो रेसिडुअल एंडोस्पर्म है ही नहीं, पी ग्राउंड बीन, नथिंग, वेस्ट, टोटल वेस्ट, बेचारे एकदम खर्ची ले। अच्छा कितने बचे थे, पॉकेट मनी सेव कर लेंगे। मम्मी को, मम्मी 10 रुपीज ना समोसा खा रहे, मम्मी कहेंगे तुम्हें पॉकेट मनी तो दी थी 50 रुपीज पर वीक, कहां गए वो, सेव करेंगे, पिगी बैंक में डाल देंगे, जैसे ही मिलेगी पिगी बैंक, जैसे ही मिलेगा पिगी बैंक, वेरी गुड हैबिट, वेरी गुड हैबिट, कौन ऐसा, आई वॉज लाइक दैट, जैसे ही पैसा मिला पिगी बैंक, फिर पेन खरीदना है, कुछ खरीदना है, मम्मी पेन खरीदना है, यस, नो वेस्टेज। तो ये वैसे है, सब कुछ सेव कर लेंगे, कैस्टर से इसलिए इतना ऑयल निकलता है, कोकोनट से इसलिए इतना ऑयल निकलता है, वीट एंड मेज, दैट इज व्हाई दे आर सो गुड इन न्यूट्रिशन, बिकॉज इनके पास कॉटिलिडन भी है, एंडोस्पर्म भी है, दीज आर नॉन एंडोस्पर्मिक, इनके पास नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, कितने ज्यादा बच्चे हैं, ये एग्जाम में क्वेश्चन देखा है, और हमेशा गोलमाल है भाई साहब, गोलमाल, बताइए, वेरी गुड आयुषी, कितने बच्चे, सच्ची बताओ, ये एग्जाम में आता है, देखा है, बट गोलमाल है भाई साहब, गोलमाल, टिड़िंग, बताइए, यस एवरीवन, ये इसमें हमेशा गड़बड़ होती है। पार्थिनोजेनेसिस, एम्ब्रियो डेवलप्स फ्रॉम एग विदाउट फर्टिलाइजेशन, कॉपी करो, देयर इज नो फर्टिलाइजेशन, एम्ब्रियो सीधा एग से डेवलप हो जाएगा, कॉपी कॉपी नाउ, यू वेरी कंफ्यूज ना लवदीप, बेस्ट म्यूजिक लिमिटेड, ये क्या नाम हुआ बेटा, एपोगैमी, एपो साइनर्जिड सेल्स, आपको पता है ये एगोपेरेटस है, एम्ब्रियो से आगे ये एग है, एगोपेरेटस में ये कौन है, दोनों साइनर्जिड, ये कौन है सेकेंडरी न्यूक्लियस, ये कौन है एंटीपोडल सेल, है ना, तो कहां से आ रहा है, साइनर्जिड से या एंटीपोडल सेल से आ रहा है, अगर साइनर्जिड और एंटीपोडल सेल से आता है तो क्या कहते हैं, कविता एक बार ट्राई करो बेटा, थैंक यू अनुष्का, क्या कहते हैं, एपोगैमी, अब कंफ्यूज हो जाओगे एपोगैमी और एपोस्पोरी में, बता देते हैं, एम्ब्रियो सैक विच हैज डेवलप्ड फ्रॉम सेल ऑफ द आर्किस्पोरियम या न्यूसिलस, एम्ब्रियो सैक तो एन से डेवलप होना चाहिए, एम्ब्रियो सैक बन गया न्यूसिलस से, आर्किस्पोरियम से बनता है एपिडर्मिस या इंटेग्यूमेंट से डेवलप हो गया, उसे क्या कहेंगे, एपोस्पोरी, अगर बन गया साइनर्जिड या एंटीपोडल सेल से तो क्या कहेंगे, एपोगैमी, एम्ब्रियो सैक बन रहा है 2N न्यूसिलस से, एम्ब्रियो सैक बन रहा है इंटेग्यूमेंट से, क्या कहेंगे, एपोस्पोरी, एडवांटिव, एम्ब्रियो डेवलप कर रहा है डायरेक्टली फ्रॉम डिप्लॉइड सेल, फर्टिलाइजेशन नहीं हो रही, न्यूसिलस भी 2N है और इंटेग्यूमेंट भी 2N है, दोनों 2N से एम्ब्रियो डायरेक्ट बन गया, एडवेंटिव एम्ब्रियोनी, दिस इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट, यस, इससे इजी आपको कहीं नहीं मिल सकता, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड दिस इज वेरी इजी। दोबारा करते हैं, एग सेल से विदाउट फर्टिलाइजेशन बना पार्थिनोजेनेसिस, साइनर्जिड से बना या एंटीपोडल सेल से बना एपोगैमी, एम्ब्रियो सैक न्यूसिलस से बना, इंटेग्यूमेंट से बना या आर्किस्पोरियल सेल, स्पोरोजिनस से नहीं बना, नॉन स्पोरोजिनस है ये, न्यूसिलस इंटेग्यूमेंट नॉन स्पोरोजिनस, नॉन स्पोरोजिनस से एम्ब्रियो डेवलप हो रहा है, नॉन स्पोरोजिनस से, राइट बेटा, क्या कहेंगे उसको, एपोस्पोरी एम्ब्रियो, डिप्लॉइड सेल से डायरेक्टली बन रहा है, डायरेक्टली सब कुछ छोड़ दिया, एन प्लस एन क्या करना, डायरेक्टली डिप्लॉइड सेल से बन रहा है, एडवेंटिव एम्ब्रियोनी, एडवेंटिव एम्ब्रियोनी, राइट, अब तो कंफ्यूज नहीं है, देखो बेटा इतना तो आपको
याद रखना ही पड़ेगा, इतना तो आपको याद रखना ही पड़ेगा। सिट्रस फ्रूट्स में होता है, राइट? एम्ब्रियो सैक के पास डिप्लॉइड सेल्स है, एम्ब्रियो डेवलप फ्रॉम द डिप्लॉइड सेल्स। एम्ब्रियो जो है वो आपका न्यूसिलस से, इंटेग्यूमेंट से, किसी भी डिप्लॉइड सेल से बन गया, राइट? एम्ब्रियो सैक कंसिस्ट ऑफ हैप्लॉइड सेल्स, और एम्ब्रियो अगर हैप्लॉइड सेल से बन रहा है, अगर एम्ब्रियो हैप्लॉइड सेल के फ्यूजन से बन रहा है, दैट इज रेफर्ड टू एज नॉन रेकरेंट एपोमिक्सिस, राइट एवरीवन? यहां पर सेल्स इन्वॉल्व कौन से हैं और यहां पर अकरेंस कैसे हो रही है, क्या वो डिप्लॉइड सेल से बार बार बन रहा है या वो नॉन डिप्लॉइड या हैप्लॉइड सेल से बन रहा है। बट दिस इज आपकी पूरी एनसीईआरटी के क्वेश्चंस को हमने यहां पर लाकर आपको दिखा दिया। सो प्लीज ये चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। अब मैं आपको कुछ एमसीक्यूज कराऊं जिससे ये सारी चीजें क्रिस्टल क्लियर हो जाए, यस? चलिए तो कुछ फटाफट से एमसीक्यू करते हैं। मेक श्योर आप पूरी प्लेलिस्ट कॉपी कर रहे हो बच्चों, मेक श्योर यू आर कमिंग इन द इवनिंग फॉर अ सुपर ऑसम लेक्चर ऑन रिफ्लेक्स एक्शन एंड रिफ्लेक्स आर्क एंड ऑब्वियसली ऑर्गेनिजम्स एंड पॉपुलेशन पार्ट टू। सो डोंट फॉरगेट टू लाइक, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब, डोंट फॉरगेट टू रिंग द बेल आइकन बिकॉज दिस इज योर चैनल। चलिए फटाफट से menti.com पर चल पड़ते हैं। तो फुल स्क्रीन हमने कर दिया है, आगे बढ़ा जाए। menti.com पे जाइए, 2855999 लगा दीजिए। तो ये देखिए ऐसे mentimeter आएगा और यहां पे 2855999 करके सबमिट कर दीजिए। तो वहां पे जहां कोड पूछा था ये डालकर सबमिट कर दीजिए एंड लाइक दिस, दैट्स मी डन। ज्वाइन क्विज कर दीजिए, बहुत क्वेश्चंस हैं आज, वी विल डू ईच वन ऑफ देम। चलिए जल्दी करिए। स्टार्ट करें, सारे स्टूडेंट्स मेरे उन्हें आंसर कर दिया है, आ गए हैं, जुड़ गए हैं, कर दे स्टार्ट। menti.com पे जाना है बेटा, menti। menti.com। चलिए स्टार्टिंग इन 5 एंड ऑल ऑफ यू हैव यू बिकम अ पार्ट ऑफ वी बायोटॉनिक, Each one of you, पक्का प्रॉमिस है आपका हमारे से, अमेजिंग। चलिए जल्दी आज की क्लास कैसी लगी, यू टू एड ऑन द कॉमेंट सेक्शन, स्पेशली जो मैंने टेबल्स आपको, दो इंपॉर्टेंट टेबल्स कराए मैंने, किससे क्या बनता है लास्ट वाला टेबल, इन टेबल से डायरेक्ट एमसीक्यू आएंगे। चलिए अगले सवाल पे, क्वेश्चन नंबर 1, रेडिकल किससे बनता है, रेडिकल इज फॉर्म्ड बाय, सस्पेंसर और एम्ब्रियो, सस्पेंसर एम्ब्रियो को पुश करता है किसमें, एंडोस्पर्म में, तो रेडिकल जो रूट पोर्शन का वो किससे, एपिबेसल लेयर, हाइपोबेसल, हाइपोफाइसिस या टर्मिनल से, एक्सलेंट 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 बेटा। देखो बेटा ये जब एम्ब्रियो मैं आपको पढ़ाने वाली हूं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक सेकेंड, तो ये आपका एम्ब्रियो होता है हार्ट शेप और ये सस्पेंसर होता है नीचे और यहां पर है एंडोस्पर्म, तो इट इज थ्रू द हाइपोफाइसिस ऑफ द सस्पेंसर, राइट एवरीवन? Yes, चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, बट दिस इज अ पार्ट ऑफ टुमोरोज वेरी इंपॉर्टेंट क्लास। चलिए डाइकॉट एम्ब्रियो किसका बना है,
मैंने आपको फोटोज दिखाई थी, सब कुछ समझाया था. रेडिकल और रूट कैप दोनों हाइपोफाइसेस ऑफ सस्पेंसर से बनती है, याद रखिए. रेडिकल और रूट कैप दोनों हाइपोफाइसेस ऑफ सस्पेंसर से बनते हैं. डाइकॉट एम्ब्रियो में क्या क्या है? रेडिकल, प्लूम्यूल, कॉटिलिडन एंड समटाइम्स एंडोस्पर्म. टेस्टा टेगमेन इज सीड कोट. टेस्टा टेगमेन इज सीड कोट. आपको एम्ब्रियो पूछ रहे हैं, सीड कोट कहां से आ गया? सीड नहीं बोल रहे. डोंट मेक मिस्टेक्स. चलिए, पोलन ट्यूब इज कवर्ड बाय पेक्टोसेल्युलोस स्पोरोपोलिनिन सेलुलोस लिग्नोस सेलुलोस. इन टाइम स्वेल्स अप एंड कम्स आउटसाइड फ्रॉम द जर्म पोर. इन टाइम आता है पोलन ट्यूब के फॉर्म में और स्टाइल के थ्रू जाता है. एक्सलेंट बेटा जी, स्पोरोपोलिनिन कवर करता है पोलन को. पेक्टिन एंड सेल्यूलोस, पेक्टोसेल्यूलोस. स्टाइल भी पेक्टिन का बना होता है, इसलिए पोलन ट्यूब पेक्टिनेज सिक्रीट भी करती है. पेक्टोसेल्यूलोस स्पोरोपोलिनिन कैसे हो जाएगा? सी लगता है ना कि बड़ा सिंपल चैप्टर है, क्या अटेंड करना. हैप्लॉइड स्ट्रक्चर्स किसमें होते हैं? हैप्लॉइड स्ट्रक्चर गॉड. न्यूसिलस इज डिप्लॉयड. मेगास्पोर मदर सेल इज डिप्लॉयड. प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस इज ट्रिप्लॉयड. एंटीपोडल सेल्स एंड एग सेल्स. चलिए, एंटोमोफिली एंड पॉलिनेटिंग एजेंट के अंदर क्या है? एंटोमोफिली, म्यूचुअलिज्म, कमेंसालिज्म, कोऑपरेशन, कोएवोल्यूशन. इंसेक्ट्स एंड कलर्ड फ्लावर्स, व्हाट इज द रिलेशनशिप? म्यूचुअलिज्म, सिंबायोटिक म्यूचुअलिस्टिक रिलेशनशिप. क्वेश्चन नंबर 7. पार्थिनोकार्पी नेचुरल गुआवा मैंगो बनाना एप्पल. वेरी इजी क्वेश्चन. सीडलेस विदाउट फर्टिलाइजेशन. सीडलेस वेरी इजी क्वेश्चन. बनाना, ये तो इजी क्वेश्चन था ना. दिस वॉज इजी, दिस वॉज डूएबल. यस, हिंट भी मिल गई थी. चलिए अगले सवाल पे. एपोमिक्सिस इज एम्फी इज टू. व्हाट इज एपो?
ला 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 ला, जल्दी बताइए बच्चों। डेवलपमेंट विदाउट फ्यूजन ऑफ गैमेट्स इन डार्कनेस, इनएबिलिटी टू परसीव। अरे वाह, एम्फी देयर इज फ्यूजन ऑफ टू, एपो देयर इज नो फ्यूजन, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर 10। पेरिकार्प कहां से फॉर्म होती है? पेरिकार्प, पेरिकार्प पेरिकार्प ovary wall, very good। इलेवेंथ, जल्दी बताइए बच्चों। पॉलिनेशन बाय वॉटर अकर्स इन, वॉटर, वॉटर लिली, Zostera, Ceratophyllum, A and B। It has to be non-flowering. Let us take it like that, so that insects don't come. Lovely, very good, both A and B. Ceratophyllum and Zostera, water lily is a flower, so it will do entomophily. Non-endospermic, यार ये मैंने रटवाया, अभी अभी गलती नहीं चाहिए मुझे, गलती बिल्कुल नहीं चाहिए। Castor, rice, wheat, bean, non-endospermic। तीन एग्जाम्पल्स थे नॉन एंडोस्पर्मिक, इसमें से तीन एंडोस्पर्मिक है और एक नॉन एंडोस्पर्मिक है। वेरी नाइस, वेरी नाइस बीन। चलिए अगला सवाल। ओ, व्हाट हैपेंड, कैन यू सी इट ऑन योर स्क्रीन्स? व्हिच प्लांट विल लूज इट्स इकोनॉमिक वैल्यू इफ इट्स फ्रूट्स आर प्रोड्यू? अरे सीडलेस, उसके सीड खाते हैं हम, स्पेशली टेस्टा टेगमेन इज एडिबल। अमेजिंग क्वेश्चन, ग्रेप, पोमोग्रेनेट, ऑरेंज, बनाना, ऑसम क्वेश्चन, awesome question, like next level awesome question, epic question है, epic, epic question है। pomegranate, एग्रीगेट फ्रूट, मल्टीकार्पलरी, एपोकार्पल, गाइनीशियम, मल्टीकार्पलरी, तभी तो एग्रीगेट होगा, राइट।
चलिए अगला सवाल। चलिए वाया पोलैंड टैबलेट्स यूज्ड प्योर एनसीईआरटी लाइन, प्योर एनसीईआरटी लाइन, एनसीईआरटी की लाइन है प्योरेस्ट फॉर्म, एक्सी टू सप्लीमेंटिंग ब्रीडिंग इन विट्रो, एनसीईआरटी की लाइन उठाकर डाली आपके लिए एमसीक्यूज में। सप्लीमेंटिंग फूड रेस हॉर्सेस को दिया जाता है, इट इज फॉर सप्लीमेंटिंग, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। वेरी गुड फिनिक्सियन आर्या तनु सुमन, थैंक यू माय डियर श्रेया सेबास्टियन सनी अश्विनी कुनूत, हेलो इट्स मी एंड थॉरिनी, thank you Sunny Aurea Phoenixian, excellent, so everybody on and off the leaderboard, awesome race to power infinity performance, kal subah 10 baje ka class aapne miss nahi karna hai, bahut special aapke liye kuch main lekar aa rahi which I have never done before on be biotronic, aur milte hain shaam ko reflex aapke liye at 5 o'clock, don't miss it, see you, bye bye.